Past experience of 17 years of various industries like Cadila Pharmaceuticals, Astron Pharmaceuticals, and we have a very interesting topic over here of overview of quality unit in pharmaceuticals and health industries. As far as concerned, we all expect qualities in all aspects of life. So I request Jagdish sir to enlighten us with the knowledge of this very innovative topic. Thank you, sir. Okay. First of all, thank you very much for the Parole University for providing me to represent my thought on the overview of quality units in the pharmaceuticals and the healthcare industry. As the name says, quality unit. So what we see in the all the presentation, first we understand what is the quality. Second, who is responsible for the quality? Then what is the impact of the ignorance of the quality? How the evolution happened in the pharmaceutical industry with respect to quality system? And then we see the overall current function of the quality assurance and the quality control. No doubt in the current scenario, multiple people have a difference in opinion in the role of quality assurance and the quality control, because the way the things evolve, there is a much no more clarity, or we can say that people use both the term interchangeably in the initial days, but in the current scenario, there is a vast differences. So we see all the things, and whatever the questions later on, I try to provide satisfactory answer. Now, I'll start my presentation with the quote, the quality is never an accident. It is always the result of high intention, sincere effort, intelligent direction, and skillful execution. It represents the wise choice of many alternatives. This quote given by the John Ruskin, he is nothing but the good writer from the Britain. What he tried to say that, कहीं पे भी अपने को quality product चाहिए तो अचानक से नहीं आने वाली. क्या चाहिए उसके लिए? तो उसके लिए हमको हाई इंटेंशन चाहिए, उसके लिए हमको सिंसियर एफोर्ट करना है, इंटेलिजेंट डायरेक्शन चाहिए, एंड स्किलफुल, सब चीज होने के बाद उसका एग्जीक्यूशन होना चाहिए. हम ड्रीम करते हैं सुबह में उठ के कि हाँ मुझे तो आज पीएचडी करना है, एमएससी जस्ट कंप्लीटेड, और अभी जस्ट एग्जाम्पल के एग्जाम होने वाली है, उसके बाद पीएचडी करना है. लेकिन पीएचडी करने के लिए एग्जाम देनी पड़ती है, एग्जाम देने के लिए हमको तैयारी करनी पड़ती है. सेम वे सेम थिंग एप्लीकेबल फॉर द क्वालिटी. ऑल द थिंग्स इफ वी एग्जीक्यूट अप्रोप्रिएटली एज पर द इंटेंशन, देन एंड देन ओनली वी अचीव. हियर व्हाट लास्टली ही सेड, इट रिप्रेजेंट द वाइड चॉइस ऑफ मैनी अल्टरनेटिव. यहां से जैसे मैं अभी अहमदाबाद से आपको एक प्रेजेंटेशन शेयर कर रहा हूं और मेरे थॉट प्रोसेस आपको दे रहा हूं, अभी मैं समझू कि मेरे को बड़ौदा जाना है यहां से, या आपके यहां ही आना है, तो बहुत सारे रास्ते आने के लिए, कौन सा रास्ता चूज करना है वो मेरे पे डिपेंड होना चाहिए. कहीं पे टोल है, अच्छा रोड है, पैसा देना पड़ रहा है, कहीं पे टूटा हुआ रोड है, मेरी गाड़ी का नुकसान हो सकता है, एंड मैनी थिंग्स. तो सेम वे वी शुड अंडरस्टैंड द रिस्क एनालिसिस ऑल्सो, and same time we should understand what is the our intended use. So everything depends on the our expectation. हमको क्या चाहिए, हमारी need क्या है, उस पे हिसाब से quality define होती है. हो सकता है मेरे लिए quality different हो सकता है Parul University के MSc and BSc students के लिए अलग हो सकता है उनके lecturer के लिए अलग हो. एक ही चीज है, लेकिन जैसे गाड़ी है, कई बार स्टूडेंट्स को बाइक अच्छी लगती है, नई बाइक आ गई तो उसके पास जो बाइक उसने खरीद ली तो वो हैप्पी हो जाता है. क्यों? क्योंकि उसकी नीड खत्म हो गई. सेम वे अगर लेक्चरर की बात करें तो वो नहीं हैप्पी होगा. उनके पास अगर समझो कि कोई एक बाइक आ गई तो हैप्पी होगा. कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है जिसकी खुद की कंपनी है, उसको आप BMW दे दोगे अच्छी सी न्यू ब्रांड की, तो भी शायद हैप्पी नहीं होगा. तो सेम थिंग एप्लीकेबल फॉर द क्वालिटी. तो हमारा नीड क्या है वो हम आगे की डेफिनेशन में आई विल ट्राई टू कन्विंस.
Now coming back to the original point, why quality is important in pharmaceuticals? तो पहले बात करते हैं कि pharmaceuticals का काम क्या है? Produce the medicine. अभी बात आती है कि medicine किसे बोलते हैं? Medicine क्या है? Medicine जो है उसका काम क्या है? Cure और mitigate the current illness और prevent the illness. दो चीजें उसकी है कि अगर आपको कोई इलनेस है उसको वो क्योर करता है या फिर होने से अटकाता है. वो चीजों के लिए जो भी चीजें केमिकल सब्सटेंस या कोई डोजेस फॉर्म फॉर्मुलेशन कुछ भी यूज होता है उसको हम मेडिसिन बोलते हैं. अभी ये चीजें किसी को ह्यूमन बीइंग को भी हो सकता है, एनिमल के लिए भी हो सकता है, बोथ के लिए वो मेडिसिन वर्ड ही यूज होता है. लेकिन अल्टीमेटली क्या है, हम किसी की लाइफ के साथ खेलते हैं, आइदर एनिमल, ऐसे भी मैं ह्यूमन को भी एक सोशल एनिमल ही गिनता हूँ. ऑल चीज जो है हम भी एक वन टाइप ऑफ एनिमल ही है. अल्टीमेटली जो मेडिसिन है वो एनिमल या ह्यूमन बीइंग को क्योर करने के लिए यूज करते हैं. अभी जिसकी लाइफ सेविंग करना है, अल्टीमेट पर्पज क्या है? लाइफ सेविंग. अभी वही रोल जो है वो हम सही से नहीं कर पाए तो मेडिसिन प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल इन द मेंटेनिंग एंड इम्प्रूविंग द हेल्थ ऑफ वेल बींग ऑफ इंडिविजुअल एंड द पॉपुलेशन. सेकंड, टू वर्क इफेक्टिवली दे मस्ट एग्जिबिट थ्री फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स. दैट्स रिगार्डिंग द मेडिसिन. क्या होना चाहिए? क्वालिटी प्रोडक्ट होनी चाहिए, एफिकेसी होनी चाहिए, मतलब फिट फॉर इंटेंडेड यूज होना चाहिए, उसके साथ में जिसके लिए उसको लिया गया है उसका वो काम करनी चाहिए, सेफ्टी होनी चाहिए. हमने ले लिया है समझो कि डायबिटीज की तो दवाई ले ली, डायबिटीज सही हो गया लेकिन उसी मेडिसिन से कोई और प्रॉब्लम हो गया, तो दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल. सेम वे मेडिसिन क्वालिटी कैन बी इवैल्यूएटेड. अभी बात आ रही है हमारी आज की पूरी टॉपिक क्वालिटी पे है, तो भाई क्वालिटी की बात की जाए तो क्वालिटी क्या है और क्वालिटी को इवैल्यूएट कैसे किया जाता है, तो उसकी आइडेंटिटी क्या है, उसकी प्योरिटी क्या है, स्ट्रेंथ क्या है, परफॉर्मेंस क्या है, एंड कई पीपल उसके पैकेजिंग एंड लेबलिंग से भी उसको ड्राइव करते हैं. ये चीजें वहां पे हमको देखनी होती है. नाउ क्वेश्चन अराइज़ेस, व्हाट इज एक्चुअली क्वालिटी? मेडिसिन वी अंडरस्टैंड नाउ कि भाई हाँ मेडिसिन क्या है. अभी नया एक टर्मिनोलॉजी है क्वालिटी, हर रोज सुनते हैं डे एंड डे लाइफ में, छोटे बच्चे थे तब से सुनते आ रहे हैं. किसी को भी हम पूछते कि क्वालिटी क्या है, तो क्वालिटी की लेमैन लैंग्वेज में बहुत सारे आंसर है. कोई बोलेगा कि मेरी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो गई फिट फॉर इंटेंडेड यूज, दैट्स अ क्वालिटी. अभी आप एक ही प्रोडक्ट लेके आते हो, जब समझते हैं कि एक थम्सअप की प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं, एक के लिए वो क्वालिटी प्रोडक्ट है, अगर कोई हेल्थ कॉन्शियस है बहुत ज्यादा उसके लिए वो क्वालिटी प्रोडक्ट नहीं भी हो सकती है. तो सेम वे अभी डेफिनेशन पे कंसेंसस क्या है, तो जो एक फिल क्रॉस भी करके है जिसको क्वालिटी गुरु में माना जाता है, वन ऑफ द क्वालिटी गुरु, उन्होंने बोला कि कन्फर्मेंस टू द रिक्वायरमेंट, आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी होती है तो वो क्वालिटी बोली जाएगी. जोसेफ जुरान, जो भी एक टॉप 10 अगर किसी का नाम दिया जाए कि क्वालिटी गुरु कौन है वर्ल्ड में, तो उनमें एक नाम आता है मिस्टर जुरान का. उन्होंने डेफिनेशन दी है वेरी सिंपल, फिट फॉर यूज, जिस काम के लिए यूज करनी है उसके लिए वो सुटेबल होनी चाहिए. अभी बात करते हैं फार्मा में आते हैं, तो फार्मा में तो ये दोनों लोग बहुत पहचान वाले तो है नहीं, वो दोनों नॉन फार्मा के. अभी फार्मा के लिए कोई गाइडेंस लगती है, तो गाइडेंस में क्या है, तो पहले एक ISO एंड ICH ने उसकी डेफिनेशन किया कि डिग्री टू विच ए सेट ऑफ इनहेरेंट कैरेक्टरिस्टिक फुलफिल द रिक्वायरमेंट. अगर वो कैरेक्टरिस्टिक में प्रोडक्ट हो, प्रोसेस हो, सिस्टम हो, ऑल कंसीडर कर दिया. उसके बाद में अगर क्वालिटी सिस्टम FDA की बात कर दिया है, क्योंकि इंडिया में या ऑल ओवर वर्ल्ड में बात की जाए तो कौन सी रेगुलेटरी बॉडी सबसे स्ट्रिक्ट और स्टैंडर्ड सेट करती है वर्ल्ड के लिए या बेंचमार्क सेट करती है, तो आज USFDA है. उसने क्या बोला है, तो ए मेजर ऑफ प्रोडक्ट्स और द सर्विस एबिलिटी टू सेटिस्फाई द कस्टमर स्टेटेड और इम्प्लाइड नीड. अभी यहाँ पे दो टर्मिनोलॉजी उसने यूज कर ली, वन है स्टेटेड, सेकंड है इम्प्लाइड. तो कॉमन है कि दोनों का मीनिंग क्या है, स्टेटेड मतलब लिखा हुआ, अभी इम्प्लाइड मतलब लिखा नहीं है लेकिन रिक्वायरमेंट है, इनडायरेक्टली बोला गया है वो भी, मतलब आपने जो बोल लिख के दिया है या एक्सपेक्टेशन है बिना लिखी हुई, ये दोनों को फुलफिल करता है वो क्वालिटी पूरा. अभी नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं कि क्वालिटी तो समझ गए, अभी ये क्वालिटी जिम्मेदारी किसकी है.
समझाने के लिए मैंने एक एफडीए की साइट से एक स्लाइड ली है, ट्राई करता हूँ आपको पहले, उसके बाद उसका आंसर भी दे दूंगा कि वो इज रिस्पॉन्सिबल। यहाँ आंसर नहीं है स्लाइड में। अभी कोई भी कंपनी में आइदर फार्मा हो या नॉन फार्मा हो काम करते हैं तो हर रोज कोई ना कोई डिसीजन लेना पड़ता है। वो क्वालिटी रिलेटेड हो सकता है, कंप्लायंस रिलेटेड हो सकता है, मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड हो सकता है, एंड एनी अदर थिंग्स और फाइनेंस रिलेटेड हो सकता है। अभी जो भी डिसीजन ले रहे हैं उसमें सीनियर पीपल या ऑल कोई पीपल, मैनेजरियल पीपल, सुपरवाइजर, उसको डिसीजन तो लेना ही, आगे बढ़ने के लिए क्या करना है तो डेली डिसीजन लेना पड़ता है इंडस्ट्री में। अभी वो डिसीजन हम किस तरह का लेते हैं, वो एक डायरेक्शन देते हैं ऑल पीपल को। अगर वो चॉइस जो करते हैं डिसीजन की, अगर वो अनरिलायबल है विथ रिस्पेक्ट टू सिस्टम और मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम, तो क्या होगा, प्रोडक्ट डिफेक्टेड बनेगी, वो डिफेक्टेड प्रॉब्लम बनी तो कंप्लेन आएगी तो कस्टमर खुश नहीं रहेगा। फार्मा की बात करें तो वो रेगुलेटर को पता चलेगी, रेगुलेटरी एक्शन लेगी, और एज कस्टमर भी वो प्रोडक्ट नहीं लेगा तो बिजनेस फेलर हो जाएगा। सेम वे अगर बात करें कि हमने अच्छे डिसीजन लिए तो क्या होगा, हमारा क्वालिटी कल्चर एक नया वर्ड है तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं ट्राई करूंगा आपको उसके बारे में थोड़ा बहुत बताने का। तो एक स्ट्रॉन्ग क्वालिटी कल्चर बनता है, प्रोडक्ट जो कंसिस्टेंट बनती है, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट बनती है, बिजनेस अच्छे से चलता है। नाउ आगे एक स्लाइड में हमने समझा कि क्वालिटी कल्चर और क्वालिटी है क्वालिटी कल्चर। अभी ये कौन सा नया टर्मिनोलॉजी आ गया? अभी आज तो हमको बात करनी है QA/QC की, और यहाँ क्यों बात कर रहे हैं? एक्चुअली हर चीज जो है इवॉल्व जो QA/QC हुई है यहाँ सही है। अभी कल्चर ऑफ क्वालिटी क्या बोलना चाहते हैं कि आपका एक ऑर्गेनाइजेशन है उसमें एक कैसे काम करना है, उसके लिए वैल्यू है, बिलीफ है, नॉर्म्स है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे तो वहाँ पे ये तीन चीजें अलग अलग नाम से लिखी होगी कि आपकी कंपनी की वैल्यू क्या है, आप किस तरह से आगे जाना चाहते हैं। तो इस तीनों चीजों पे ऑर्गेनाइजेशन का एक कल्चर बनता है, मतलब कि हायर मैनेजमेंट आपको डायरेक्टिव देता है। अगर उसके साथ क्वालिटी मिल जाए तो उसको क्वालिटी कल्चर ऑफ क्वालिटी या क्वालिटी कल्चर बोलते हैं। अभी ये दोनों मिलने के बाद रिक्वायरमेंट क्या होती है? अल्टीमेटली अपना गोल होता है कि लीड टू एस्टैब्लिश एंड मेंटेन ए क्वालिटी कल्चर। कल्चर मतलब क्या? कल्चर ये है कि हम काम जो भी करें वो सही करें, कोई देख रहा हो या नहीं देख रहा हो उससे हमारा कोई लेना देना नहीं। डूइंग राइट थिंग्स व्हेन नो वन इज वॉचिंग, सेम मैंने ट्राई कर दिया है कल्चर एंड कल्चर का कल्चर ऑफ क्वालिटी समझाने का। अगर ये अभी बाजू में अगर ये मेरे स्क्रीन, आई डोंट नो कि मेरा कल्सर आपको दिख रहा है कि नहीं, लेकिन जो अभी राइट नाउ कल्सर है वो एक पिक्चर पे है जहाँ पे एक क्वालिटी मैट्रिक्स लिखा है, एक आइसबर्ग बोलते हैं हम उसको, अपर पार्ट है वही अपने को दिखता है और नीचे बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। जो समुद्र के पर्वत की बात करो तो ऊपर वाले पार्ट दिखता है, नीचे का नहीं दिखता है, या कहीं पे आइस बन जाता है पर्वत के आसपास या समुद्र में तो नीचे वाली चीजें हमको नहीं दिखती है, वो प्रॉब्लम होते हैं। या हमारा कल्चर होता है किस तरह से हम उसको डेराइव करते हैं, तो ओनली जो ऊपर दिखी जाती है उससे हम कैसे आप ड्राई करते हो, कैसे प्रोडक्ट दे रहे हो, लेकिन नीचे जो नहीं दिखी जाती वो कल्चर है और वही चीजें मेन है। बेज अच्छा है, अगर कोई अच्छा वृक्ष है, अगर वर्ड की बात करें या अशोका ट्री की बात करें, तो ये हैवी ट्री जो है उसके रूट जो है जितना मजबूत है उतना ही वो स्ट्रांग रहता है। सेम वे कल्चर अच्छा है तो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रांग रहता है। नाउ कमिंग बैक टू द आवर ओरिजिनल पॉइंट भाई, क्वालिटी। अभी हमने क्वालिटी की बात करें तो इम्पैक्ट क्या है अगर हम क्वालिटी प्रोडक्ट नहीं बनाए या इग्नोर कर दे, तो मैं ट्राई करता हूँ यही स्लाइड से आपको समझाने का कि हम प्रोडक्ट बनाने के लिए क्या क्या करते हैं। एक होता है मटेरियल आने से पहले की रिक्वायरमेंट, जिसको हम जो है प्री मैन्युफैक्चरिंग बोलते हैं। एक है मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और बाद में मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद एक पोस्ट मैन्युफैक्चरिंग। तीन पार्ट में अगर मैं डेराइव करता हूँ तो यहाँ पे अभी मैंने एक ही पार्ट लिखा है। तो प्री मैन्युफैक्चरिंग की बात क्या है कि मटेरियल लाना है, API, एक्सीपिएंट, वो अप्रूव वेंडर से आना चाहिए, सही क्वालिटी का आना चाहिए। उसके लिए हमको जो वेंडर है सप्लायर उसका फार्मा में ऑडिट किया जाता है, तो वो उसका सुटेबिलिटी देखी जाती है कि हमारे इंटेंडेड यूज है के हिसाब से दे रहा है कि नहीं। उसके बाद मटेरियल आने के बाद हमारी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस सही होनी चाहिए, पैकेजिंग प्रोसेस सही होनी चाहिए। उसके बाद मटेरियल बनने के बाद जो हमको टेम्पररी साइट पे मैन्युफैक्चरिंग साइट पे स्टोर करते हैं वो सही होना चाहिए। उसके बाद होती है कि हम यहाँ अपने प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करते हैं, डिस्पैच करते हैं,
डिस्पैच सही जगह पे होनी चाहिए, डिस्पैच के साथ कस्टमर तक पहुंचे तब तक जो टेम्परेचर एनआरएच की रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होनी चाहिए। अगर ये सब सही है तो मेडिसिन क्वालिटी प्रोडक्ट बनती है, अगर वो नहीं है तो जो क्वालिटी प्रोडक्ट नहीं कहलाती है। अभी उसकी इम्पैक्ट क्या होगी, तो लैक ऑफ थेरापेटिक इफेक्ट हो सकती है। अभी वो थेरापेटिक इफेक्ट मतलब जो आपको इंटेंडेड यूज था उसके हिसाब से काम नहीं कर रही है, तो क्या होगा कि वो दवाई जो है वो किसी की इलनेस के लिए यूज होनी थी वो इलनेस क्योर नहीं होगी, तो उसको टाइम लगेगा हो सकता है या क्योर नहीं हो। अगर वो क्रिटिकल मॉलिक्यूल है, अगर वो आईसीयू में हो और तब दवाई देनी हो तो डेथ भी हो सकती है। कहीं मटेरियल बनाने के टाइम पे स्टोरेज कंडीशन टेम्परेचर आरएच ज्यादा हो गया तो उसमें इम्प्यूरिटी बढ़ जाएगी, तो टॉक्सिक और एडवर्स रिएक्शन दे सकता है। वेस्ट ऑफ कहीं भी प्रोडक्ट फेल हो सकती है, तो वेस्ट ऑफ लिमिटेड फाइनेंशियल रिसोर्सेस हो सकता है। मार्केट से कंप्लेन आती है तो लॉस ऑफ क्रेडिबिलिटी हो सकती है एंड मेनी मोर, जैसे रेगुलेटरी नॉन कंप्लायंस भी हो सकता है। तो प्रोडक्ट रेगुलेटरी नॉन कंप्लायंस हुआ तो उस पर क्या होगा कि जो रेगुलेटर है वो आपके प्रोडक्ट को मार्केट में बेचने से मना भी कर सकता है। अभी बात करते हैं कि ये चीजें शुरुआत कहाँ से हुई। हम ऐसी चीजें सब्जी में तो नहीं करते हैं, सब्जी तो रोज लेके आते हैं और खा लेते हैं, कोई टेस्टिंग तो करते नहीं, तो मेडिसिन में क्यों? सब्जी भी इतनी इम्पोर्टेंट है लेकिन इन जनरल कहाँ पे रिस्क ज्यादा होता है वहां पे कंट्रोल ज्यादा होता है। सेम वे 1950 में दवाई बनाओ टेस्ट करो और ओके है तो मार्केट में बेच दो कंसेप्ट चलता था। सब इश्यू हुए रेगुलेटर को ध्यान में आया, जैसे थैलिडोमाइड की एक ट्रेजेडी हुई जहां पे वो दवाई लेने के बाद जो ये दवाई इन जनरल जो है प्रेग्नेंट लेडी को दी जाती थी और जो बच्चे जन्मे उसके बाद वो दवाई लेने के बाद उसमें डिफॉर्मिटी थी लिम्ब की, उनके हाथ और पांव जो थे वो छोटे थे। उससे पूरा वर्ल्ड जो है वो उसने लर्न लिया, उसमें इनिशिएशन किया USFDA एंड यू ने मतलब यूरोपियन यूनियन ने, और उन्होंने गाइडेंस बनाए तो GMP and QC के जो टर्मिनोलॉजी शुरुआत हुई। अभी GMP and QC चले, उसके बाद कंसेप्ट आया कि भाई क्यूसी से भी क्या आगे, तो एक नया कंसेप्ट आया क्वालिटी एश्योरेंस का, क्योंकि वो GMP इवॉल्व हो रही है थी उस टाइम पे, क्वालिटी एश्योरेंस की नई नई रिक्वायरमेंट जो भी फेलर से सीखे लोग। अभी एक QA नया कंसेप्ट आ गया, अभी उसमें बोला गया कि QA है क्या, तो पहले तो QC था, QA तो था ही नहीं 1950 के आसपास, तो QA GMP प्लस QC जो है उसको QA बोला गया। अभी QA के पास पावर दिया गया कि आपको कंपनी की हर चीज का डिसीजन लेना है, QC का पावर जो था सब चीज उसको कट कर दिया गया, उनको टेस्टिंग के लिए लिमिटेड कर दिया गया। उसके बाद भी नया इनोवेशन चलता रहा, अभी QA के बाद आ गया क्वालिटी सिस्टम। ICH की बात करें तो ICH में Q8, 9 and 10, जो 10 आया उसमें फार्मास्यूटिकल क्वालिटी सिस्टम आया, सेम टाइम पे ISO का भी इवोल्यूशन हुआ, उसने भी ये टर्मिनोलॉजी यूज की। अभी जब फार्मा की बात करें तो जब Q10 आई उसमें क्या क्या कवर हो गया, तो QA QC GMP के साथ क्वालिटी बाय डिजाइन, क्वालिटी रिस्क मैनेजमेंट, जो क्वालिटी बाय डिजाइन जो है Q8 है, QRM जो है वो Q9 है, Q10 में एक नया वर्डिंग यूज हो गया कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट, और इस सभी को मिला के जब बात करें तो एक क्वालिटी सिस्टम बनी जाती है। तो इस तरह से फार्मास्यूटिकल क्वालिटी में एज ऑन डेट ये कंसेप्ट चलता है। अभी एक स्लाइड है जो मार्केट में या अगर बात की जाए कि नेट पे बहुत इजीली मिल जाती है, लोग कंफ्यूज रहते हैं कि QA एंड QC स्लाइड बता के डिफरेंस बोला जाता है। अभी ये डिफरेंस था क्या, आज के दिन में उसका लेना देना है या नहीं? QA एंड QC कंसेप्ट की बात करें तो ये स्लाइड सही है, लेकिन QA एंड QC डिपार्टमेंट की बात करें एज करंट सिनेरियो तो ये गलत है। QC जब बना तब हमारा प्रोडक्ट रिलेटेड कंसेप्ट था, जैसे मैंने बताया कि 1950 से 2000 तक। अभी जो QA का कंसेप्ट आया वो प्रोसेस रिलेटेड आया, उसमें बहुत सारे टूल्स हमने यूज करने शुरू कर दिए। वो क्या है QA, कैसे इवॉल्व हुआ वो आगे की स्लाइड में बताऊंगा। QC पहले रिएक्टिव था, टेस्ट करो और रिलीज कर दो। QA है वो प्रोएक्टिव हो गया, पहले प्रोसेस ही क्वालिटी बाय डिजाइन से बनाओ, अच्छी से प्रोसेस डिजाइन करो तो फेलर ही नहीं हो। QC रिएक्शन बेस्ड था, टेस्ट करने के बाद रिलीज करना था इसलिए वो करेक्टिव टूल है ऐसा माना जाता है। QA जो है वो प्रिवेंटिव टूल है, क्योंकि वो पहले से ही उसके रिस्क असेसमेंट करता है, अप्रोप्रिएटली डिजाइन अच्छे से करता है और प्रोडक्ट उसको बनाता है।
completed by expert in the QC initial stages, यहाँ right now completed by the manager. QC जो था वो ensure and check concept था जैसे आगे बताया. यहाँ पे QA develop and define. QC का main काम है failure detection. यहाँ पे QA का main काम है failure prevention, मतलब initial stage में failure होने से पहले ही prevent कर दो. QC का काम है identify and correct defect. QA का काम है prevent the defect. अभी QC जो है ये सभी काम है identify through inspection and peer review कर रहा है. QA कैसे कर रहा है, तो prevention with statistical tool and the managerial tool. तो इस तरह से एक QC and QA के difference आज भी लोग मान रहे हैं, लेकिन ये department के लिए नहीं है. जो evolution हुआ है जिस तरह के पहले टास्क दिए गए थे उसके रिगार्डिंग है, उसी में अभी इवोल्यूशन होने के बाद Q10 आ गया. तो Q10 क्या बोल रहा है इवोल्यूशन ऑफ फार्मास्यूटिकल क्वालिटी सिस्टम में, कि भाई क्वालिटी सिस्टम का मेन काम क्या है. तो उनका काम है कि एस्टैब्लिश एंड मेंटेन ए स्टेट ऑफ कंट्रोल. स्टेट ऑफ कंट्रोल का मतलब क्या है, आपने जो वैलिडेटेड सिस्टम एक बार बनाई है वो एक बार पहले एस्टैब्लिश करो वैलिडेटेड सिस्टम और उसके बाद चलाओ. तो वैलिडेशन का मतलब क्या है, तो उसमें प्रोसेस वैलिडेशन, क्लीनिंग वैलिडेशन, इक्विपमेंट क्लीनिंग वैलिडेशन एज वेल एज द क्वालिफिकेशन कवर है. उसके बाद फैसिलिटेट कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट. एक बार हमने काम कर दिया उसका मतलब ऐसा नहीं कि लाइफ टाइम वही सही है. हर रोज जो हम जी रहे हैं जिस एरा में, उसमें हर प्रोडक्ट के पास कॉम्पिटिशन है. आइदर मोबाइल की बात करो, सेम वे फार्मा में. दवाई की प्राइस जो 500 रुपये में पहले प्रोडक्ट मिलती थी, आज 300 रुपये में बेचने का कॉम्पिटिशन चल रहा है. तो 300 रुपये में दवाई कैसे बेची जाएगी, कॉस्ट इफेक्टिव होनी चाहिए. तो कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट करना पड़ेगा प्रोसेस में. जो वेस्ट है उसको निकाला जाएगा, इम्पोर्टेंट स्टेप को निकाल नहीं सकते. जो वेस्ट प्रोसेस हमने बनाई है जिसका कोई काम नहीं है उस पर कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट किया जाए. फैसिलिटेट इफेक्टिव नॉलेज ट्रांसफर एंड मैनेजमेंट. कोई भी मेडिसिन या कोई भी प्रोसेस डेवलप होती है तो एक स्टेज से दूसरे स्टेज में उस नॉलेज को ट्रांसफर करना है. कॉमर्शियल में अगर नॉलेज हुआ उसके बाद अगर इम्प्रूवमेंट भी करना है, एक साल से प्रोडक्ट बना रहे तो हमको पता है प्रोडक्ट में 2-3 प्रॉब्लम है, तो प्रॉब्लम के नॉलेज को सही जगह पे ट्रांसफर करने के बाद उस पर एक्शन लेना है कि इस तरह से उसको इम्प्रूव कर सकते हैं. क्वालिटी बाय डिजाइन, जो फार्मास्यूटिकल डेवलपमेंट है वो क्वालिटी बाय डिजाइन से करना है और उसमें अप्रोप्रिएट रिस्क मैनेजमेंट टूल अप्लाई करना है. रिस्क मैनेजमेंट टूल डेवलपमेंट में ही नहीं, फैसिलिटी में भी अप्लाई करना है. कोई भी डिसीजन मेकिंग कर रहे हैं वहां पे भी अप्लाई करना है और कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट में भी वही डिसीजन अप्लाई करना है. अभी बात करते हैं यही चीजें जो समझाई, तो जो स्लाइड्स है उसमें पहला पार्ट है फार्मास्यूटिकल डेवलपमेंट, ट्रांसफर, कॉमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग एंड डिसकंटिन्यूएशन. ये जो चारों टर्मिनोलॉजी है फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की, ये लाइफ साइकिल है. ये पहले डेवलप करो, उसको ट्रांसफर करो मैन्युफैक्चरिंग में, ट्रांसफर हो जाए उसके बाद कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग करो, और जब जरूरत नहीं है उस प्रोडक्ट की तो उस प्रोडक्ट को बंद कर दो बनाने का. अभी ये चीजों में कई पार्ट है वो जीएमपी एरिया में बनते हैं, उसे बोलते हैं हम गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस. और जो इनिशियल डेवलपमेंट है वहां पे जीएमपी एरिया की जरूरत नहीं होती है, लेकिन अगर उसका बायो अवेलेबिलिटी करना है या बायो इक्विवेलेंस करना है, नया मॉलिक्यूल है तो वो एप्लीकेबल है, उसके हिसाब से उसमें जीसीपी गुड क्लिनिकल प्रैक्टिसेस और गुड लेबोरेटरी प्रैक्टिसेस अप्लाई करते हैं. अभी इसी जगह पे हम बात करें तो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है. तो मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी में फार्मास्यूटिकल क्वालिटी सिस्टम एलिमेंट आते हैं बहुत सारे. उसमें जो PQS एलिमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, उसमें जो प्रोसेस परफॉर्मेंस एंड प्रोडक्ट क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम जो है उसको हम APQR जो है या PQMS या APQR बोला जाता है. तो वहां पे पूरे साल या पूरे 3 महीने में जो प्रोडक्ट बनी है उसका हम इवोल्यूशन करते हैं, और बेस्ड ऑन इवोल्यूशन जो भी हमको गैप मिलता है या पॉसिबिलिटी मिलती है इंप्रूवमेंट क्राइटेरिया की, उस पर हम एक्शन लेते हैं. सेकंड एलिमेंट है करेक्टिव एक्शंस एंड प्रिवेंटिव एक्शंस. तो कोई घटना प्लांट में घट जाती है, एरर हो गई, उसको करेक्ट करता है, तो उसको जो पहले करेक्शन किया जाता है उसको बोलते हैं करेक्शन, इमीडिएट एक्शन. उसको फिर से नहीं हो, उसके लिए वो जो प्रॉब्लम हुआ था उस रूट कॉज को प्लग करने के लिए जो एक्शन ली जाती है उसको बोलते हैं करेक्टिव एक्शन. और प्रिवेंटिव एक्शन वो होता है कि प्लांट नया बनाया है, नॉलेज है आदमी, जो भी क्वालिटी हेड लिया है, QC हेड लिया है, प्रोडक्शन हेड लिया है, उनका प्रीवियस एक्सपीरियंस है, रिस्क असेसमेंट टूल जो यूज करते हैं उससे बनाते हैं कि हाँ क्या क्या मेरे प्लांट में गलत हो सकता है, और वो गलत नहीं हो उसके लिए जो एक्शन लिया जाता है उसको बोलते हैं प्रिवेंटिव एक्शन.
चेंज मैनेजमेंट सिस्टम होती है। चेंज मैनेजमेंट सिस्टम प्लांट में कोई भी चेंज करना है तो वो चेंज मैनेजमेंट सिस्टम के हिसाब से वो फॉर्म भरना रहता है, ऑल स्टेक होल्डर से अप्रोप्रिएट अप्रूवल लेना पड़ता है। जो भी इम्पैक्ट आती है स्टेक होल्डर को वो अप्रोप्रिएट इवैल्यूएट करता है, वो भी उनकी प्रोसेस को उसके हिसाब से मॉडिफाई करता है। मैनेजमेंट रिव्यू क्या है, लास्ट एलिमेंट के 3 या 6 महीने में एक मीटिंग होती है, वहां पे मैनेजमेंट को बताया जाता है कि प्लांट किस तरह से चलता है, इसमें एक चेंज कंट्रोल कापा, उसके बाद में अनप्लांट डेविएशन, प्लांट डेविएशन के जो भी मॉड्यूल्स है या भी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है प्लांट में, उसके बाद हो सकता है कि CSIR बोलते हैं, कंप्यूटर सिस्टम इंसिडेंट रिपोर्ट, लेबोरेटरी इंसिडेंट रिपोर्ट OIS, इंसिडेंट रिपोर्ट फॉर द लेबोरेटरी, वो सभी का एक समराइज शीट उनको प्रेजेंट किया जाता है और उस पे से कहीं पे भी इम्प्रूवमेंट के जो प्रोसेस है या इम्प्रूवमेंट के जो लग रहा है कि हम प्लांट में कर सकते हैं उस पे वो मैनेजमेंट डिसीजन लेता है। इनेबलर में रिस्क मैनेजमेंट एंड नॉलेज मैनेजमेंट मैंने वो आपको कोर्स ऑफ डिस्कशन समझा दिया है। कमिंग बैक टू द क्वालिटी यूनिट और द क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम, तो इसके 2 पार्ट है एट प्रेजेंट जो सिनारियो है उसमें, एक है QA एंड एक है QC। QC जो अभी करंट सिनारियो और दोनों को मिला के बोला जाता है क्वालिटी यूनिट। अभी भी कई गाइडेंस देखी जाए तो क्वालिटी यूनिट बोलता है, क्वालिटी एश्योरेंस यूनिट बोलता है, क्वालिटी मैनेजमेंट बोलता है, सभी के सभी टर्मिनोलॉजी ये जो टॉप पे क्वालिटी यूनिट बताया गया है उसके लिए। अभी जो नई गाइडेंस आ रही है उसमें क्लियर कट QA एंड QC जो है वो डिफ्रेंशिएट किया जा रहा है। तो नाउ बैक के भाई क्वालिटी एश्योरेंस किसको बोलते हैं एट प्रेजेंट, भाई टोटल सम टोटल ऑफ द ऑर्गेनाइज्ड अरेंजमेंट मेड विद द ऑब्जेक्टिव of ensuring that the medicinal products are of quality required for intended use. जो भी arrangement company में की है कि उनका basic objective ये है कि quality product बनाना है, वो सभी arrangement के लिए जो responsible है उसको quality assurance बोलते हैं। अभी quality control क्या है, तो quality control is act of controlling the processes associated with the product manufacture and evaluating the product quality at various steps from raw material to the फाइनल पैकेज मटेरियल। यहाँ QC नाव है वो हर जगह पे टेस्टिंग का काम है, क्वालिटी एश्योरेंस का काम है कि सिस्टम बनाना, उसके बाद सिस्टम जो भी है प्लांट की वो बनाने के बाद उसको हर वक्त इम्प्लीमेंट बनाए रखना और जो भी QC टेस्ट करता है उसको रिजल्ट को देखने के बाद उसको रिलीज करना मटीरियल को, तो QC के बाद QA जो है वो फाइनल अथॉरिटी है टू मेक द फाइनल डिसीजन। अभी एक टीम की अंडरस्टैंडिंग के लिए स्लाइड ऐड कर की है, इसका कोई लेना देना नहीं आज के प्रेजेंटेशन से एक्चुअली देखा जाए तो, बट फार्मा कंपनी में किस तरह से प्रोडक्ट बनती है, तो इन जनरल अगर टेबलेट बनानी है तो 3 टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, डायरेक्ट कंप्रेशन, ड्राई ग्रैनुलेशन एंड वेट ग्रैनुलेशन। जो डायरेक्ट कंप्रेशन है उसमें हर मटेरियल को मिक्स किया जाता है, एक कंप्रेशन मशीन होता है वो मिक्स उसमें से उसमें इनपुट किया जाता है, कंप्रेशन मशीन जो है उसमें अप्रोप्रिएट जो डाई एंड पंच होते हैं और उसकी जो स्पीड होती है और अलग पैरामीटर रहते हैं मशीन के, उसके हिसाब से वो कंप्रेशन टेबलेट बनती है। उसके बाद उसमें मेटल प्रोडक्ट में है कि नहीं वो चेक किया जाता है, प्रोडक्ट के साथ डीडस्टिंग का एक यूनिट आता है वो लगाया होता है, तो मटेरियल जो टेबलेट बनी है उसमें जो डस्टिंग होती है वो रिमूव होती है। उसके बाद अप्रोप्रिएट कोटिंग अगर बैच रिकॉर्ड में है तो कोटिंग की प्रोसेस होती है और उसके बाद पैकिंग होता है। ये हुई बात डायरेक्ट कंप्रेशन की। ड्राई ग्रैनुलेशन जो है उसमें एक स्टेप ऐड हो जाता है, ड्राई ग्रैनुलेशन में जो है पहले कंप्रेशन होता है जो बाहर, इन जनरल जो पहले ड्राई कंप्रेशन में जो प्रोडक्ट चाहिए थी वैसी टेबलेट बनती है, यहाँ पे पहले बड़ी साइज की इन जनरल टेबलेट बनती है, उसको वापस तोड़ा जाता है, उसको मिल किया जाता है और वापस कंप्रेस किया जाता है। ये करने का रीजन वो होता है कि इसकी कंप्रेसिबिलिटी और यूनिफॉर्मिटी पहले कंप्रेशन में अच्छी नहीं बनती है, इसीलिए इस तरह की प्रोडक्ट डिजाइन की जाती है। अगर ये दोनों प्रोसेस एप्लीकेबल नहीं रहती है या सुटेबल नहीं रहती है तो जो डेवलपर है वो वेट ग्रैनुलेशन में जाता है। वेट ग्रैनुलेशन में होता क्या है कि इन जनरल जो है वो बाइंडर एक होता है जो वेटिंग एजेंट का काम करता है और जो मटेरियल है उसको थोड़ा ग्रैन वेट करता है, उसके बाद उसको तोड़ा जाता है वो वेट ग्रैनुलेशन को RMG की मदद से, उसमें एम्पेलर एंड चॉपर होते हैं तो, और वो ग्रैनुल्स फॉर्म में बनते हैं, उसको उसके ड्राइंग किया जाता है FBD या EBD में। ड्राइंग होने के बाद उसका स्क्रीनिंग किया जाता है या साइज रिडक्शन किया जाता है, उसके बाद उसको मिक्सिंग किया जाता है, मिक्सिंग जो है इन जनरल वी ब्लेंडर में होता है, उसके बाद उसको कंप्रेशन से पास किया जाता है।
और बाकी की सेम प्रोसीजर एज द एप्लीकेबल इन द डायरेक्ट कंप्रेसर. तो आई थिंक नाउ यू हैव ए फेयर अंडरस्टैंडिंग के कैसे प्रोडक्ट बनती है. ये टैबलेट की प्रोसेस इन जनरल बताई थी, लिमिटेड टाइम होने की वजह से आई कैन नॉट एड मैनी प्रोसेसिस. अभी सेम प्रोसेस की बात की तो पहले तो मटेरियल आया, तो मटेरियल आना चाहिए अप्रोप्रिएट. मटेरियल आने के बाद आपके पास प्रोसेस होनी चाहिए, बीएमआर होना चाहिए, जिसके हिसाब से कौन सी तीन प्रोसेस बताई है कैसे जाना है. उसके बाद इन प्रोसेस अप्रोप्रिएट टेस्ट होना चाहिए, और उसके बाद टेस्टिंग होना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए. अगर मोटी मोटी बात, बड़ी बड़ी बात की जाए इस पॉइंट में, तो अगर पर्टिकुलरली WHO की बात करें तो भाई ये QA का फंक्शन क्या है, तो वो पहले बोलता है कि फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स आर डिजाइन एंड डेवलप इन अ वे दैट टेक अकाउंट ऑफ द GMP GCP एंड द GLP रिक्वायरमेंट. तो गुड मैन्युफैक्चरिंग, गुड लेबोरेटरी एंड गुड क्लिनिकल प्रैक्टिसेस, जो भी अप्रोप्रिएट एप्लीकेबल है उसके हिसाब से डिजाइन एंड डेवलप होनी चाहिए. सेकंड बोलता है कि प्रोडक्शन एंड कंट्रोल ऑपरेशन है वो क्लियरली डिफाइन होना चाहिए, रिटर्न फॉर्म या BMR होना चाहिए, और वो GMP रिक्वायरमेंट उसमें एडॉप्ट होनी चाहिए. थर्ड बोलता है कि मैनेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लियरली डिफाइन होनी चाहिए इन जॉब डिस्क्रिप्शन. तो जो भी काम कौन क्या करने वाला है वो डिफाइन होना चाहिए. अरेंजमेंट आर मेड इन द मैन्युफैक्चरिंग सप्लाई एंड यूज ऑफ करेक्ट स्टार्टिंग एंड पैकेजिंग मटेरियल. तो हमने जो प्रोसेस में बताया तो कौन सा मटेरियल यूज करना था वो पहले से डिफाइन होना चाहिए, सही तरह से उसके सूटेबल अरेंजमेंट या प्रोसेस डेवलप की होनी चाहिए. सॉरी माय मिस्टेक. उसके बाद क्या है कि ऑल नेसेसरी कंट्रोल ऑन स्टार्टिंग मटेरियल, इंटरमीडिएट, बल्क एंड इन प्रोसेस, उसके साथ में कैलिब्रेशन एंड वैलिडेशन होना चाहिए. तो इसमें बोलना क्या चाह रहे हैं कि जो भी मटेरियल आ रहा है उसको क्या टेस्ट करना है आने के बाद, उसके बाद आया तो अप्रूव वेंडर से आया कि नहीं, जब प्रोसेस बन रहा है जैसे अभी यहाँ पे हमने बात की टैबलेट की, तो ब्लेंडिंग होने के बाद जो प्रोडक्ट बनती है उसको हम इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बोलते हैं, इंटरमीडिएट ब्लड बल्क बोलते हैं. उसका क्या टेस्टिंग करना है, एक पोस्टपैक वो होना चाहिए. उसके बाद में वो जो भी मशीन यूज करते हैं प्रोडक्शन में या टेस्टिंग में, वो कैलिब्रेशन होना चाहिए, और जो प्रोसेस जो है कॉमर्शियल प्रोडक्ट के लिए यूज करते हैं वो वैलिडेटेड होना चाहिए. अभी फिनिश प्रोडक्ट जो भी है हमने यूज कर रहे हैं, जब हमको रिलीज करना है तो हमको वो चेक करना है कि वो बराबर से BMR के हिसाब से बनी है, प्रोसेस हुई है, और उसके बाद में डिफाइंड प्रोसेस के हिसाब से है तो ही उसको रिलीज करना है. रिलीज करने की जिम्मेदारी ऑथोराइज QA पर्सन की होती है, उसके बिना उसको हम मार्केट में सेल नहीं कर सकते. उसके साथ एक चीज और देखनी होती है, सब अच्छा है लेकिन हमको रेगुलेटरी अप्रूवल होना चाहिए टू सेल द प्रोडक्ट. तो उसको यूरोप में बोला जाता है मार्केटिंग ऑथोराइजेशन. अभी बात करें नेक्स्ट पॉइंट की कि प्रोडक्ट बन गई, रिलीज करने के लिए रेडी है, उसके काम खत्म नहीं होता है. उसके बाद हमको अप्रोप्रिएटली स्टोर करना है मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट को, यहाँ से जहाँ भेजनी है वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करना है, और सबसिक्वेंटली डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद भी वो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हमारी फार्मेसी तक अप्रोप्रिएटली पहुँचाती है वो भी देखना है. वो सब कहाँ तक देखना है, सेल्फ लाइफ तक, जब तक दवाई एक्सपायर नहीं होती है. उसके बाद एक और क्या काम है QA का, कि सेल्फ इंस्पेक्शन और द क्वालिटी ऑडिट. सेल्फ इंस्पेक्शन में क्या बोला जाता है, खुद का खुद इवैल्यूएशन कर रहे हैं, सेल्फ मतलब खुद. तो प्लांट का ही जो प्लांट है, सब एग्जाम्पल एमनिल का मटोड़ा OSD का प्लांट है, उसको उसी की टीम, मटोड़ा OSD की टीम उसको देख रही है कि कहीं पे गड़बड़ी तो नहीं है हमारे यहाँ, कहीं पे इम्प्रूवमेंट का तो प्लांट नहीं है, कहीं पे अच्छा और कर सकते हैं. ये सभी चीजें जिस प्रोग्राम से देखी जाती है उसको सेल्फ इंस्पेक्शन करते हैं. उसका दो पर्पज है कि रेगुलरली देखना है कि हमने जो भी काम, वो जो प्रोसेस सेट की है वो अप्रोप्रिएटली काम कर रही है. उसके साथ में सेकंड काम है कि उसमें कोई इम्प्रूवमेंट का पॉसिबिलिटी है क्या. उसके बाद में एक और काम है डेविएशन. हमने बैच बनाई, उसमें सही तरह से बैच नहीं बनी या कोई भूल हो गई, तो उसमें दो तरह के डेविएशन होते हैं. पहले तो हमने भूल कर दी, अगर वो मिस्टेक हमने कर दी है तो उसके लिए जो फॉर्म बना है उसे अनप्लान डेविएशन बोलते हैं, मतलब के इवेंट हो गई, घटना घट चुके है, उसके बाद हमको पता चला है. एक होते है कि हमको पता है और हमको जो लिखा है उससे कुछ अलग करना है. उस कई बार जैसे कोविड की सिचुएशन चल रही है, हमको बाहर से कैलिब्रेशन करवाना है लेकिन पार्टी कैपेबल नहीं है वो करने के लिए, क्योंकि वो कोविड की सिचुएशन की वजह से बॉम्बे से कोई अहमदाबाद में नहीं आ सकता है, तो उसके लिए डेविएशन लेना पड़ता है. वो डेविएशन जो है वो प्लान डेविएशन रहता है, उसका अप्रूवल होने के बाद उसको अलाउ किया जाता है. उसमें भी रिस्क असेसमेंट किया जाता है कि हाँ कोई रिस्क तो है कि नहीं. हमने बात की आगे चेंज कंट्रोल की, तो ये चेंज कंट्रोल सिस्टम जो है उसका ओवरऑल जो मैनेजमेंट है वो क्वालिटी एश्योरेंस के अंदर में आता है. लास्ट है फंक्शन के रेगुलर इवैल्यूएशन करना है, उसके बाद में क्या पॉसिबिलिटी बनती है कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट.
अभी हमारी बात हुई कि इतने सारे काम करना है, तो ये सब काम क्यूए ही करेगा क्या? क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट तो लिमिटेड पीपल होते हैं, कहीं जगह पे 25 होते हैं, कहीं पे 50 होते हैं, बड़ी होते हैं उसमें ज्यादा रहते हैं, तो वो एक ही टीम करेगी क्या? तो यहाँ पे जो पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन है वो रेड है, वो क्यूए है, क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट, बाकी के अदर डिपार्टमेंट ओनली रेड वाला पार्ट जो है वो अकेला जिम्मेदार है। उसकी जिम्मेदारी है सबको साथ लेके चलना, सबको सिस्टम समझाना, सिस्टम बनाने के बाद क्या हमारी एक्सपेक्टेशन है उस सभी को अवेयर देना कि भाई हाँ इस तरह से काम करना है। अगर सब साथ में चलेंगे, एक टीम बन के चलेंगे, तो प्लांट अच्छे से चलेगा, यही रेगुलेटरी बोलती है। तो लास्ट में क्या बोला जाता है, क्वालिटी इज कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इंडिविजुअल्स इन ऑर्गेनाइजेशन। और अभी पहले ये चल रहा था, एट प्रेजेंट तो बोला जाता है कि फर्स्ट प्रायोरिटी है वो क्वालिटी एश्योरेंस की नहीं है, जो बैच बनाता है प्रोडक्शन करता है उसकी पहले जिम्मेदारी है, अगर वो गलती करेगा ही नहीं तो क्यूए के लिए कोई काम ही नहीं रहेगा। शांति से वेरीफाई करेगा अच्छे से विद इन ए स्टिपुलेटेड टाइम पीरियड, और प्रोडक्ट जो है वो सही तरह से बनती रहेगी, ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेनिफिट रहेगा। तो टेस्ट अवेयरनेस शुड बी प्रोवाइडेड टू द ऑल द स्टेक होल्डर। क्यूए चेक के लिए है, काउंटर चेक करने के लिए, गलती हो गई तो पता चले, वो गलती करने के लिए वो नहीं है। अभी सेम चीज मैंने आपको समझा दिया है, तो आई कैन वी हैव अ टाइम ओके, तो आई कैन एक्सप्लेन हियर आल्सो। तो रॉ मटेरियल यूज इन द सेम चीज है जो हमने आगे समझाया, ये एक लेमेन लैंग्वेज की तरह समझाया गया है। तो पहला काम क्या है कि कोई भी रॉ मटेरियल आता है वो अप्रूव वेंडर से आना चाहिए। सेकंड है कि ऑल डेटा आर रिकॉर्डेड एट पर द सीजीएमपी फॉर्म्स, डीएमआर जो भी है रिकॉर्ड का फॉर्म्स है, एंड ऑल प्रोसेस जो हमने बनाई हो ट्रेसेबल होनी चाहिए और एक्यूरेट होनी चाहिए। किसने कब क्या काम किया है अगर वो डॉक्यूमेंट से नहीं पता चलता है तो नहीं चलता है। एफडीए बोलता है वी ट्रस्ट ऑन गॉड फॉर अदर्स ब्रिंग द डॉक्यूमेंट, उसका मतलब है कि मैं भगवान पे भरोसा है, तो हम करते हैं भगवान पे भरोसा, लेकिन बाकी लोगों के लिए उसके लिए डॉक्यूमेंट लेके आना है। और इंडियन जो है उन हमारी सही बोला जाए तो इमेज जो है वो वर्ल्ड में इस पर्सपेक्टिव अच्छी नहीं है। जो हम एंशियंट इंडियन की बात करें तो हम जाने जाते थे हमारी ऑनेस्टी के लिए, आज डिफरेंट सिनेरियो है, नाउ वी आर इम्प्रूविंग ऑन दैट पर्टिकुलर एस्पेक्ट्स ऑल्सो, एंड होप जो हमारी एंशियंट फिलोसॉफी थी वहां तक हम सब साथ में मिलके उसको ले जाएंगे। थर्ड पॉइंट है प्रोसीजर आर इन प्लेस फॉर परफॉर्मिंग द एक्टिविटी ऑपरेटिंग एंड कैलिब्रेटिंग द इक्विपमेंट। क्वालिटी इज बिल्ड अप इन प्लांट प्रोसेस एंड प्रोडक्ट, रॉबस्ट क्वालिटी सिस्टम इज इन प्लेस। अभी प्रोडक्ट जो है वो डिजाइन ही सही तरह से करना है, प्रोसेस उस तरह से डिजाइन करना है, हमारा प्लांट उस तरह से अच्छे से बना है यूनिडायरेक्शनल जो रिक्वायरमेंट है रेगुलेटरी की, तो क्वालिटी वाली ही प्रोडक्ट बने, उतना वो क्वालिटी सिस्टम रोबस्ट हो, कोई एरर होने की ही चांस नहीं हो। हम बोल जो है वो इस चीज पे आज जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो काम करता है, और वर्ड यूज होता है इंडस्ट्री में कि इडियट प्रूफ सिस्टम, इडियट भी आके काम करे तो गलती नहीं कर पाए, अगर वो सिस्टम है तो पूरा कभी भी फेल नहीं होगी, कस्टमर हमारा कोस्ट कभी भी डिससेटिस्फाइड नहीं होगा। ट्रेनिंग रहती है कंपनी में, फार्मा कंपनी में बिना ट्रेनिंग कुछ नहीं होता है, कंपनी में आए जब एंटर करते हैं तभी से ट्रेनिंग चालू होती है, पहली ट्रेनिंग हो उसे हम इंडक्शन ट्रेनिंग बोलते हैं, उसके बाद में जो पहली दूसरी ट्रेनिंग दी जाती है कि क्या काम करने वाला है उसके हिसाब से उसको ऑन जॉब ट्रेनिंग दी जाती है, उसके बाद में ऑन जॉब ट्रेनिंग देने के बाद उसको जब जॉब प्रोफाइल बना है उसके अकॉर्डिंगली उसको बहुत सारी ट्रेनिंग जो है जो ऑन जॉब ट्रेनिंग दी है वो शेड्यूल हो जाती है, तो उसको पीरियोडिक वो ट्रेनिंग आती रहेगी, और वो जितने भी एसओपीज और प्रोसीजर और पॉलिसी बनी है उसमें कोई चेंजेस होता है तो उसको पीरियोडिक उसको ट्रेनिंग उस पर्सपेक्टिव दी जाती है। उसके साथ साथ में ये हुई टेक्निकल ट्रेनिंग की बात, आज ओनली टेक्निकल ट्रेनिंग जो है वो सफिशियंट नहीं है, बिहेवियरल एस्पेक्ट जो है उसको भी बहुत ज्यादा माना जाता है, जैसे मैंने आपको आगे समझाया क्वालिटी कल्चर, तो ओनली टेक्निकल पर्सपेक्टिव बहुत अच्छा एक जीनियस पर्सन फर्स्ट नंबर लेके आ गया है तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छा ऐसा नहीं है, बिहेवियरल एस्पेक्ट जो है वो बहुत मायने रखता है। और सीनियर पोजिशन पे जो आज मैं देख रहा हूँ और जो हम इवैल्यूएशन कर रहे हैं उसमें 80-20 रेशियो है, टेक्निकल नॉलेज एक पोजिशन होने के बाद ओनली 20% देखी जाती है, 80% जो है वो अदर देन टेक्निकल एस्पेक्ट देखा जाता है। तो ये चीजें आप टीम के लिए है, आपके जो भी लेक्चरर्स है उनसे
रिक्वेस्ट करिएगा कि उस टॉपिक पे आपको थोड़ा नॉलेज दे। इंटरव्यू में भी वही चीजें बहुत सारी तरह से आपको इवैल्यूएट की जाती है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको पूछा जाता है टेक्निकल क्वेश्चंस, लेकिन जो ऑब्जर्वेशन है वो नॉन टेक्निकल एस्पेक्ट पे किया जाता है। तो होप जो भी यूनिवर्सिटी पारुल यूनिवर्सिटी और अदर यूनिवर्सिटी है उस एस्पेक्ट पे भी देख रही होगी। आई एम नॉट वेल अवेयर अबाउट दिस एस्पेक्ट, तो आई विल नॉट टच मोर ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक। नाउ नेक्स्ट पॉइंट, क्या काम है क्यूए का? तो क्वालिटी पॉलिसी बनाना है, जब प्लान बनता है तब क्वालिटी ऑब्जेक्टिव सेट करना, क्वालिटी मैनुअल बनाना, वैलिडेशन मास्टर प्लान बनाना, उसके बाद पीरियोडिक मॉनिटरिंग करना, एक प्लान है कि जितनी भी बैच बनी है उसका वैलिडेशन करना, उस स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई प्रोडक्ट बनी है तब इनिशियल 3 बैचेस होती है, उसके बाद पीरियोडिक मॉनिटरिंग होती है। स्टेबिलिटी उसका मतलब क्या है कि एक साल में एटलीस्ट एक बैच उसको रखी जाती है, उसको पीरियोडिकली एनालिसिस किया जाता है कि भाई हाँ मेरी प्रोडक्ट जो है वो सेल्फ लाइफ मतलब कि जब तक एक्सपायर हो रही है तब तक वो बराबर है। वो प्रोग्राम जो है वो सेट करने का काम क्यूए का है। एनश्योर डेट ऑल चेंजेस जो है इम्पैक्टिंग द प्रोडक्ट जो है वो अप्रोप्रिएटली एनालाइज होता है, रिव्यू होता है। एंड उसके बाद में जो हमने बात की ओएस ओटी डिविएशन कापा, वो सभी को जो है वो सही तरह से चल रहा है, इवैल्यूएट हो रहा है, वो सिस्टम को मॉनिटर करने का काम जो है वो क्यूए का है। APQR जो रिव्यू करना, ट्रेनिंग देखना, वो सब काम क्यूए का है। कापा मैनेजमेंट करना क्यूए का काम है। जितने भी टेस्टिंग की है क्यूसी ने, रिलीज वो क्यूए आइदर रॉ मटेरियल हो, इन प्रोसेस हो या फिनिश प्रोडक्ट हो, उसको फाइनल रिलीज करने का काम क्यूए का है। नाउ कमिंग टू द क्यूए क्यूसी, क्यूए में हमने बहुत सारी चीजें समझ ली। अभी हमने बहुत सारे टेस्टिंग बोला, तो टेस्टिंग है क्या? तो क्यूसी जो है एट प्रेजेंट की बात की जा रही है कि आज की थिंकिंग क्या है उसके। इन रूटीन वो RMPM का एनालिसिस करते हैं, इंटरमीडिएट फिनिश प्रोडक्ट एंड स्टेबिलिटी स्टडी। उसके बाद में राउंड रूटीन वर्क उनका होता है कि कैलिब्रेशन एंड प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करना, इंस्ट्रूमेंट का प्रिपरेशन करना और रेफरेंस एंड वर्किंग स्टैंडर्ड। उसके बाद में जो भी मेथड या टेस्टिंग प्रोसीजर यूज होती है उसका मेथड वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन करवाना एज एप्रोप्रिएट टू द रेगुलेटरी नॉर्म। अभी ये सभी चीजें में तीन चीजें इन जनरल आती है, कैसे मैनेज होता है। तो इंस्ट्रूमेंट लैब होती है जहां पे HPLC GC कालफिशर GCMS LCMS MSMS NMR मास स्पेक्ट्रोस्कोपी एनी अदर मटेरियल अदर इंस्ट्रूमेंट्स आर इन जनरल यूज बेस्ड ऑन द कैपेसिटी और द साइज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। सेकंड है वेट एनालिसिस, जो ब्यूरेट पीरियड प्रीपेड से हमको टेस्टिंग सिखाया जाता है उससे मैनी मोर। माइक्रोबायोलॉजिकल एनालिसिस, जो माइक्रो रिलेटेड टेस्टिंग होता है उसके लिए अलग से फैसिलिटी रहती है कंपनी में, केमिकल लैब के लिए अलग एंड माइक्रो के लिए अलग, जहाँ पे माइक्रो के लिए लिमिट टेस्ट एंड जो स्टेबिलिटी टेस्ट है मेजर वो किया जाता है। सम स्नैप की बात की जाए कि क्यूसी में कैसा दिखता है, तो ये जो फर्स्ट स्नैप है वो HPLC है। वेट लैब केमिकल की बात कर रहे हैं, डिजोल्यूशन टेस्ट सेपरेटर से थर्ड पे, और ये सम स्मॉल जो है इंस्ट्रूमेंट जो एनालिसिस में यूज होते हैं वो है। माइक्रो लैब जो है वहाँ पे, इसमें यहाँ पे कहीं पे मैंने कवर नहीं किया है, वो मोर जो है वो कंट्रोल रहती है जहाँ पे माइक्रो का टेस्टिंग होता है। अभी इन जनरल बात की जाए कि ये टेस्टिंग होता क्या है, आया तो क्या क्या इन जनरल प्रोसेस होता है, ये एक हाई लेवल पे मैंने ट्राई किया है फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग के रॉ मटेरियल पैकेजिंग मटेरियल आया तो पहले रिसीप्ट होता है। इन जनरल ये रिसीप्ट वेयरहाउस में होता है, वेयरहाउस उसको वेरीफाई करता है कि भाई गुड रिसिप्ट नॉट है और हमने जो परचेस ऑर्डर दिया है उसके हिसाब से मटेरियल आया है, मटेरियल कहीं पे जो आया है जो ट्रक बराबर है, उसके बाद में मटेरियल का जो हमारी रिक्वायरमेंट के उसके हिसाब से कोई पे वो मटेरियल है वो मतलब डिफेक्टेड नहीं है इंटैक्ट है, अगर वो सब उसकी जो फॉर्म है उसके हिसाब से सूटेबल है, उसके बाद वो उसको इन लेता है अप्रोप्रिएट क्लीनिंग के बाद। उसके बाद वो क्यूसी को इन्फॉर्म करता है, क्यूसी सैम्पलिंग करती है, क्यूसी सैम्पलिंग करने के बाद जब कंपनी सैम्पलिंग करती है उस पर अंडर टेस्ट का लेबल लगाती है, सैम्पलिंग जो किया हुआ है उस जो सैंपल है उसका अप्रोप्रिएट टेस्टिंग होता है। सैम्पलिंग के साथ भी एक रिटर्न सैंपल भी निकाला जाता है, वो जो रिटर्न सैंपल है वो क्यूए या क्यूसी इन जनरल क्यूए के पास रहता है। अगर वो कहीं पे कुछ प्रॉब्लम हुआ फ्यूचर में, कंप्लेन आई, तो वो मटेरियल यूज होता है टू अंडरस्टैंड के मटेरियल के कोई क्वालिटी प्रॉब्लम है कि नहीं। अगर टेस्टिंग जो क्यूसी ने किया, जो मटेरियल टेस्टिंग पे चल रहा था, अगर वो अप्रूव्ड है टेस्टिंग के ड्यूरेशन में तो मैन्युफैक्चरिंग के लिए अलाउ किया जाता है। मटेरियल रिजेक्ट होता है तो उसके लिए OS OL जो एप्लीकेबल है
उसके अकॉर्डिंगली वो एनालिसिस हुआ होगा, रिजेक्ट है तो ओएल से वो ओएस हुआ होगा, ओएस से वो रिजेक्ट होता है, रिजेक्ट मटेरियल जो है वो आइदर डिस्ट्रक्शन में जाता है या सप्लायर को वापस जाता है, डिपेंड्स ऑन द फ्लो और द आउटकम और द डिस्पोजिशन मेड इन द ओएस इन्वेस्टिगेशन. नाउ कमिंग बैक टू द अनदर फिनिश गुड टेस्टिंग और द इंटरमीडिएट. अभी इंटरमीडिएट की बात की जाए, यहाँ पे लिखा नहीं है, तो फ्लो इस सिमिलर टू द फिनिश प्रोडक्ट रहता है, तो मैं आपको बताऊंगा डिसीजन उसमें थोड़े डिफरेंट रहते हैं. तो अभी बैच बन रही है, बैच कंप्लीट होने के बाद जो टेस्ट होता है उसको फिनिश प्रोडक्ट बोलते हैं. इन बिटवीन होता है कि मतलब प्रोसेस चल रही है, इन बिटवीन लेना है, अगर ब्लेंडिंग के बाद लेना है, कंप्रेशन हुआ है उसके बाद कोटिंग है लेकिन प्रोसेस डिफाइन किया है कंप्रेशन के बाद सैम्पलिंग लेना है, तो उसको सेमी फिनिश गुड टेस्टिंग या इन प्रोसेस बोलते हैं. और वो सैंपल जनरली क्यूए करता है और वो भेजता है क्यूसी में, क्यूसी टेस्ट करता है. हो सकता है कहीं इन प्रोसेस टेस्ट हो तो आईपी क्यूसी में भी करते हैं, जैसे डीटी, फ्रायबिलिटी, हार्डनेस, एवरेज वेट एक्सेट्रा. जो क्यूसी में जाता है सैंपल, उसके बाद उसका एक क्यूसी रिपोर्ट बनाता है एनालिटिकल करने के बाद. अगर वो क्यूसी रिपोर्ट जो है वो दो होता है, एक अप्रूव और रिजेक्ट, उसको वेरीफाई करता है क्यूए. अगर वो अप्रूव है तो डिस्ट्रीब्यूशन, एफपी है तो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अलाउ करता है, इन प्रोसेस है तो फर्दर प्रोसेस के लिए अलाउ करता है. मटेरियल रिजेक्ट हुआ है तो उसे डिस्ट्रक्शन किया जाता है, अगर वो इन प्रोसेस है तो अप्रोप्रिएट इन्वेस्टिगेशन किया जाता है, उसमें जो डिस्पोजिशन बनता है उसके अकॉर्डिंगली फर्दर एक्शन होता है. आई थिंक मैंने यही स्लाइड में यही जो फंक्शन है वो सभी समझाने का ट्राई किया है. उसके एडिशन क्या काम है, तो पहला काम होता है उनका क्यूसी का के टेस्टिंग करना है, सैंपलिंग एंड टेस्टिंग. तो उसके लिए सैंपलिंग टेस्टिंग तो किया, लेकिन टेस्टिंग किससे करने का, तो जो स्पेसिफिकेशन एंड मेथड है वो बनाना पड़ता है. वो बनाने के बाद वो मेथड एंड रिव्यू होती है क्यूए से, क्यूए रिव्यू करने के बाद अप्रूव करता है और बेस्ड ऑन द रिक्वेस्ट जो है क्यूसी की वो उनको इश्यू करता है यूज के लिए. जिसको यूज करता है उसको हम बोलते हैं कंट्रोल कॉपी. अभी ये कंट्रोल कॉपी के बेस पे उनको ये टेस्टिंग करना रहता है. कोई भी रिविजन होता है तो चेंज कंट्रोल के थ्रू उसको रिवाइज किया जाता है विद अप्रोप्रिएट डिसीजन, और जो पुरानी कॉपी है वो क्यूए वापस ले लेता है और नई कॉपी इफेक्टिव होने के टाइम पे उनको दे देता है. तो दैट्स ए फर्स्ट वर्कन. सेकंड है सैम्पलिंग एंड टेस्टिंग ऑफ मटेरियल एंड प्रोडक्ट, वो हमने बात कर दिया. थर्ड है एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग. जब माइक्रो की बात की हमने कि एमएलटी टेस्ट और स्टरिलिटी टेस्ट, उसके साथ में एक आता है कि एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग. अगर मैन्युफैक्चरिंग में जो भी प्रोडक्ट बनते हैं वो कहीं पे माइक्रो करना रहता है तो वो जो माइक्रोबियल एनवायरमेंट मॉनिटरिंग है वो क्यूसी के अंदर में आता है. उसके बाद में स्टेबिलिटी टेस्टिंग, सैंपल जो है वो क्यूए करता है, सैंपल जो है प्रोवाइड करता है क्यूसी को, स्टेबिलिटी चैम्बर में रखा जाता है, अप्रोप्रिएट टाइम पे उसको विड्रॉ किया जाता है एज पर प्रोटोकॉल, और उसका टेस्टिंग जो है क्यूसी करती है, उसका एक रिपोर्ट बनता है, और रिपोर्ट टेस्टिंग रिपोर्ट बनने के बाद उसका ट्रेंड कैसा है वो भी इवैल्यूएट किया जाता है, और उसका जो फाइनल रिपोर्ट है वो क्यूए अप्रूव करता है. अभी जो भी ओएस, ओएल, ओटी एंड ओएस, तो ओएस है वो आउट ऑफ स्पेसिफिकेशन है, ओटी है वो आउट ऑफ ट्रेंड है, ओएसी है आउट ऑफ कैलिब्रेशन और आउट ऑफ अलर्ट लिमिट. तो ये सभी टर्मिनोलॉजी जो टेस्टिंग किया या इंस्ट्रूमेंट यूज किया उसमें कुछ प्रॉब्लम आया उस टाइम पे अप्रोप्रिएट लिया जाता है, और उसका इन्वेस्टिगेशन करने की जिम्मेदारी मेन है वो क्यूसी की है, उसमें क्यूए हेल्प करता है. नेक्स्ट पॉइंट है एनालिटिकल मेथड वैलिडेशन एंड वेरिफिकेशन. कोई भी नई मेथड बनती है बनाने के बाद सीधी यूज नहीं की जाती, उसमें देखा जाता है कि वो प्रोसेस जो है वो यूज करने के लिए सुटेबल है कि नहीं, तो उसमें उसका स्पेसिफिसिटी देखा जाता है, एक्यूरेसी, लिनियरिटी, रोबस्टनेस, रगडनेस एंड मेनी मोर पैरामीटर. एक पता है ICH Q1 एंड Q2 के हिसाब से जो एप्लीकेबल है वो लिया जाता है. इवैल्यूएशन ऑफ द सैंपल, कंप्लेंट सैंपल. अगर कोई प्रॉब्लम कंप्लेन आया क्यूए के पास, वो कंप्लेन आती है, लॉग होती है, अगर क्यूए को लगता है कि उसको टेस्टिंग करना है तो वो क्यूसी को देता है, तो उसको टेस्टिंग करने की जिम्मेदारी जो है वो क्यूसी की. All the quality control activity perform adherence to the GFP and GC. अभी टेस्टिंग करना है मतलब ऐसा नहीं जो इच्छा होगी वो करना है, जो भी नॉर्म सेट किए है. अगर फार्मा कंपनी है तो GMP होगा, अगर वो बायो की कंपनी अपना क्लिनिकल स्टडी चल रही है तो एप्लीकेबल GLP वहाँ पे एप्लीकेबल. अभी लास्ट स्लाइड है यहाँ पे, ये लास्ट स्लाइड हम बोलना क्या चाहते हैं, इन द रेस ऑफ क्वालिटी देर इज नो फिनिश लाइन. हम जितना भी करें, जितना भी स्टैंडर्ड बनाए, बराबर एक लेवल आगे ही जाना है, अच्छी क्वालिटी बनानी है. हम ऐसा सोचे कि आज जो बनाया है वो सबसे बेस्ट है तो हम बेंचमार्किंग नहीं कर पाएंगे, कल मार्केट में नहीं.
नोकिया उसका बेस्ट एग्जाम्पल है और सेम एप्लीकेबल होता है फार्मा में। एक टाइम था इंडिया में सबसे ज्यादा नोकिया बेचर एक उसकी प्रोडक्ट बेच रहा था, जो मोबाइल की बात कर रहा हूँ, और उसके बाद में एंड्रॉयड का जो भी नया अपडेट आया ऑल कंपनियों ने एंड्रॉयड एडोप्ट कर लिया और उसने जो उसकी पुरानी टेक्नोलॉजी थी वो और माइक्रोसॉफ्ट के साथ उनका कोलोब्रेशन रखा और वो एंड्रॉयड पे नहीं गए। और उसके बाद में आपने देखा सैमसंग, ओप्पो, वीवो, वन प्लस एंड मैनी मोर कंपनी मार्केट में है। तो सेम वे हमको ये भी सीखना है, क्वालिटी प्रोडक्ट बनाना है और मार्केट में टिका भी रहना है, और टिके रहने के लिए कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट एंड बेंच मार्किंग इज द ओनली वे। दैट्स वॉट आई अंडरस्टैंड इन माई ऑल द कैरियर। नाउ थैंक यू टू गिव मी अपॉर्चुनिटी टू रिप्रेजेंट माई थॉट टू द ऑल द स्टेक होल्डर ऑफ द बारोल यूनिवर्सिटी। थैंक यू। Thank you, sir, for delivering such a nice SRT and interactive session. And second thing is that there are a few questions from student side. So the first question is that if any product is judged by the QA department and it is not matched by specification, then any suggestions are also given by QA or just analysis? Can you please repeat the questions, because some gap I find in the questions. So can you please repeat the question? If any product of industry is not matched with the specification, it is failed in some criteria, then any suggestions is also given from QA department or just analysis? Okay. That is the question. So okay, I'll try to give or cover the few questions more with respect to similar question. Once OS is OS or the auto specification results obtained, QA as well as the QC, both are responsible to investigate. Primary responsibility lies with the QC, but the same time quality assurance ऐसा नहीं बोल सकता है कि I cannot do anything, I can only review. Both the team cohesively work in the current scenario. QC जो है उनके पास QC का limited knowledge होता है testing perspective, जबकि QA के पास manufacturing process का knowledge होता है। उसके पास वैलिडेशन की टीम रहती है, उसके पास में प्रोसेस में आईपीक्यूसी की भी, आईपीक्यूए या आईपीक्यूसी जो भी टर्मिनोलॉजी यूज की है कंपनी ने, उसकी भी टीम रहती है जो क्यूए को रिपोर्ट करती है। तो उसके पास जो है वो नॉलेज जो है वो ज्यादा है, तो उस नॉलेज का जो एसएमई है उसको वो रिफर करता है क्वालिटी हेड, उनसे सीखता है, समझता है एसएमई से, उसके बाद जो भी अप्रोप्रिएट लगता है, दैट मींस ऐसा कोई इन्वेस्टिगेशन एक आदमी नहीं करता है, ऑल टीम बोलते हैं उसको, हम बोलते हैं क्रॉस फंक्शनल टीम। और जब भी कोई भी आउट ऑफ स्पेसिफिकेशन लॉग होता है तो सबसे पहला काम होता है क्रॉस फंक्शनल टीम फॉर्म करना, और वो जो पूरी टीम है क्रॉस फंक्शनल टीम वो उसको इन्वेस्टिगेट करती है। उसमें हो सकता है कि क्यूए हेड हो या उसका डेजिग्नी हो वन मेंबर, और वो जो आउटपुट लेके आती है उसको क्यूए हेड जो है फाइनली रिव्यू करता है, सुटेबल लगता है उनको तो उसको एक्सेप्ट करते हैं, अदरवाइज उनको फर्दर सजेशन देता है बेस्ड ऑन हिज नॉलेज, his or her knowledge. I think okay sir, thank you. Next another one question is what is BMR and what is significance of it? Okay, BMR, am I right? Yes, BMR. Okay, the full form of BMR is batch manufacturing record. In the industry various terminology are used. One is batch record, where people say batch record, that means batch manufacturing record as well as batch packaging record. That's combinedly called batch record. In batch manufacturing record, whatever the process steps, including batch or bill of material, are covered in detail. By following this BMR, any manufacturing persons are suitable to produce the quality product. Same way, BPR, batch packaging record, here only change is activity related to packaging is listed or defined in a very concise way to execute the packaging activity. So the last question from student side is that is there any department named IQA also, just like QA, IQA is another. There are
there are various terminology exist in the industry. Such terminology defined by the organization itself based on their requirement. Just example, in my section, myself comes under the quality assurance. Under me, there are a different section. One is validation. So some say the QA validation, some says that the validation QA, and some say the qualification. Here in my section, I utilize word validation, that's cover both qualification as well as validation. Second, IPQA, that's in process quality assurance. In process quality assurance cover the manufacturing aspect or the manufacturing control of the quality assurance function. वो क्या होता है कि वो जो काम है shop floor पे काम करना है वो section वो करता है. Second रहता है QMS और DOCSEL. तो वहां पे क्या होता है, क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम के रिलेवेंट जो भी डॉक्यूमेंट है, जो भी सिस्टम्स है, कापा, प्लांट डेविएशन, अनप्लांट डेविएशन, चेंज कंट्रोल, ओएस, ओटी, वो सब का हैंडलिंग जो करना है वो एक सेक्शन काम करता है. उसके साथ में वो बीएमआर बीपीआर इश्यूएंस करना, उसको वापस लेना, स्टोरेज एंड आर्काइवल करना, वो वहां पे काम होता है. थर्ड सेक्शन, अलग एक सेक्शन है ट्रेनिंग, जिनका काम है ओवरऑल बर्ड व्यू देखना कि ट्रेनिंग जो है वो हर एक को सही तरह से दी जा रही है. उसका एक काम है ऑडिट. तो ऑडिट का एक अलग सेक्शन हो सकता है, हो सकता है वो कॉर्पोरेट में भी हो सकता है. उसके बाद में एक नया टर्मिनोलॉजी यूज हो रहा है, डेवलपमेंट क्यूए. तो डेवलपमेंट क्यूए क्या है कि वो आरएनडी क्यूए भी यूज करते हैं वो टर्मिनोलॉजी. तो ये बहुत सिनोनिम्स है. आरएनडी फंक्शन जहां पे चलता है, जहां का मेन काम मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, कॉमर्शियल प्रोडक्ट नहीं बनाते, ओनली आरएनडी का काम करते, वहां पे भी एक क्यूए रहता है. वो आरएनडी का काम देखता है कि वो सही तरह से काम कर रहे हैं, और उसको आरएनडी क्यूए बोलते हैं. आई क्यूए हो सकता है कि इंटरनेशनल क्यूए के लिए यूज किया हो, हो सकता है कोई और आईपी क्यूए के लिए यूज किया हो. आई एम नॉट श्योर कि वो किस रिगार्ड्स में उन्होंने यूज किया है, लेकिन आईपी क्यूए जो है वो बहुत फ्रिक्वेंटली यूज होता है. लेकिन ये जो मैंने समझाया उसी में से ही एक होगा. अभी बैक ऑफिस का कंसेप्ट बहुत चल रहा है. बैक ऑफिस का मतलब क्या है, कंपनी जो है वो यूएस में है, लेकिन मैंने जो समझाया कि डॉक्सेल के जो और क्यूएमएस के फंक्शन है वो इंडिया में हो रहे हैं. अगर उसी का कोई फंक्शन बैक ऑफिस यहाँ पे इंडिया में है, उसको भी आईक्यूए बोला हो सकता है. वो काम यहाँ से बैठ के कर सकते हैं, वर्क फ्रॉम होम भी कर सकते हैं, जो अभी नया कंसेप्ट चल रहा है. और मल्टीपल, पहले ऐसा था कि फार्मा मतलब कि आपको साइट पे ही काम करना है, कंपनी में साइट पे ही जाना है, आप घर से काम नहीं कर सकते हो. लेकिन जो कोविड पेंडेमिक है वो पूरी सिनारियो ही चेंज हो चुका है. पीपल आर अंडरस्टैंडिंग कि नहीं, घर से काम कर सकते हैं. और पीपल जो है वो ऐसा नहीं है कि घर पे जाके सो रहे थे और घर का कुछ और ही काम करते. दे आर ऑल्सो मैच्योर, और टेक्नोलॉजी आ चुकी है अप्रोप्रिएट कि वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, लड़का या लड़की जो भी हो, मेल या फीमेल कैंडिडेट. तो उसका भी ट्रैक होता है. जैसे ही भी आप सिस्टम चालू करते हो तो उनके लॉग इन हो जाते हैं, सिस्टम बंद करते हैं लॉग आउट हो जाते हैं. कितना काम किया है, या आप इंटरनेट पे सर्च करते हो उनका डेटाबेस उन पे चला जाता है. तो एक नया सेक्शन जो है वो इवैल्यूएट हुआ है. तो इस सभी मैंने से जो आंसर दिया उसमें से किसी एक के लिए उन्होंने ये टर्मिनोलॉजी यूज की हो, ऐसा हो सकता है. ओके सर, थैंक यू फॉर गिविंग अस अ नाइस नॉलेज अबाउट द क्यूए एंड इट्स फंक्शनिंग ओवर द इंडस्ट्री एज आवर स्टूडेंट्स विल स्विच ओवर कैंपस टू कॉर्पोरेट इन the last year students, and if they will get job in QA department, then this is very helpful to them. And yes, thanks a lot for sharing your thoughts and knowledge to us. Okay. Thank you, Parul University team, Dubai, to share and give my thought process to all the stakeholder. Okay. And best wishes for the all the science students on forthcoming endeavor. Okay, sir. Thank you. Okay. Bye. Bye, sir. Okay.